अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या नाम है आपका? मेरा नाम अबू सुफियान अनवर, कौन सी क्लास में? 6th। बहुत अच्छा। सुफियान नाम है? जी आपसे हम एक सवाल पूछेंगे, बताएंगे ना? जी। चलिए, आप ये बताइए, अजान के वक्त कुत्ते क्यों भौंकते हैं, पता है? नहीं, ये नहीं, शैतान गुजरते हैं। शैतान को देख करके। आखिरी सवाल ये बताइए, हम इस्लामी तरीके से सलाम कैसे करते हैं? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत अच्छा। इनका मतलब है तुम पर सलामती हो, अल्लाह की रहमत हो और उसकी बरकत हो। आपने बहुत अच्छा बताया, बहुत अच्छा। दोस्तों, आप वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है?